HyperX की पुडिंग की कैप्स मैंने ऑर्डर करे हुए थे यहाँ पे 2021 में। क्या आपको ये HyperX के पुडिंग की कैप्स बाय करनी चाहिए? आइए देख लेते हैं। मेरा नाम है तन्मय, आप देख रहे हैं टेक यूनिक। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पे जो है मैंने इसे ऑर्डर कर लिया था amazon.in से। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है HyperX के पुडिंग की कैप। इसे जल्दी से हम ओपन कर लेते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं ये है यहाँ पे पैकेज के अंदर। पैकेज जो है हल्का सा मुझे यहाँ पे डैमेज सा लग रहा है। बाकी यार यहाँ पे आप देख सकते हैं कि HyperX की पुडिंग की कैप्स लिखी हुई है, फुल सेट लिखा हुआ है। और गाइस यहाँ पे जो है मैंने व्हाइट कलर में बाई किया, तो जैसे कि आप देख सकते हैं। वैसे यार पैकेजिंग काफ़ी ख़राब है, जैसे कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, इस वाले पार्ट पे भी देख सकते हैं, पैकेजिंग बहुत ही ख़राब है। यहाँ पे ये चीज़ मुझे बहुत ही ख़राब लगती है कि यार यहाँ पे जो है इनकी पैकेजिंग इतनी क्यों ख़राब है यार। अमेज़ॉन वाले यार, अमेज़ॉन से मैं थोड़ा सा चीज़ जो है ढंग का एक्सपेक्ट करता हूँ, क्योंकि यार फ्लिपकार्ट जो है आजकल काफ़ी ज़्यादा फ्रॉड कर रहा है। तो यार अमेज़ॉन से मैं थोड़ा सा चीज़ें जो है एक्सपेक्ट करता हूँ, बट देखते हैं कैसा है प्रोडक्ट अंदर का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आगे हैं अपने की कैप्स। बाहर की कैप्स काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं। यहाँ पे जो है आपको 3 पैकेट देखने को मिलेंगे। उसके अंदर आपको जो है सबसे पहले देखने को मिल जाता है कुछ पेपर वर्क। यहाँ पे आपको जो है पूरा कीबोर्ड का लेआउट मिल जाएगा, जो आपको यहाँ पे हेल्प करेगा आपके कीबोर्ड के साथ। अगर आपका फुल साइज कीबोर्ड है तो आपको यहाँ पे हेल्प मिलेगा इसको देख करके लगाने के लिए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये है यहाँ पे 3 सेट ऑफ की कैप्स। यहाँ पे जो है आपको कुछ ऐसे प्रकार के पैकेजिंग में देखने को मिलेंगे, जो कि एक एयर टाइट पैकेजिंग है। काफ़ी अच्छी पैकेजिंग देखने को मिलती है। जल्दी से इन की कैप्स को निकाल लेते हैं। तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं आ गए सारे की कैप्स बाहर। अब गाइज यहाँ पे जो है आपको इन की कैप्स को लगाने के लिए, या फिर मैं कहूँ आपके एग्जिस्टेंट की कैप्स को यहाँ पे आपको निकालने के लिए, आप यहाँ पे देख सकते हैं की कैप पुलर दिया गया है। काफ़ी अच्छी क्वालिटी का की कैप पुलर है। तो यहाँ पे ये है मेरा कीबोर्ड, जिसका नाम है यहाँ पे K-Move का DK61। यहाँ पे जो है ये 60% कीबोर्ड है। यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया, काफ़ी गॉर्जियस दिखने वाला कीबोर्ड है। इसमें जो है आपको काफ़ी बढ़िया लाइटिंग इफेक्ट देखने को मिलते हैं। अगर आपको यहाँ पे इसका डिटेल वीडियो देखना है तो गाइस आपको जो है यहाँ पे मेरे चैनल पे देखने को मिल जाएगा, वो आपको यहाँ पे जाकर देख सकते हैं। जल्दी से इन की कैप्स को हम लगा लेंगे इन कीबोर्ड में। उससे पहले हमें जो है यहाँ पे इस की पुलर को यूज़ करके इन की कैप्स को यहाँ पे जो लगे हुए हैं पहले से उनको निकाल लेना है। अब गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं सारी यहाँ पे जो है हमने की कैप्स निकाल लिए हैं अपने पुराने वाले जो थे। अब गाइस यहाँ पे जो है आपके कीबोर्ड को आपको यहाँ पे साफ़ कर लेना है। मैं भी यहाँ पे जल्दी से जो है अपने कीबोर्ड को साफ़ कर लूँगा कुछ ऐसे ब्रश को यूज़ करके। तो गाइस यहाँ पे जो है हमने साफ़ कर लिया है बहुत ही बढ़िया तरीके से। अब जो है हम यहाँ पे नए अपने जो की कैप्स है उन्हें लगाना शुरू करेंगे। काफ़ी ईजी होता है इनको लगाना। सिंपली आपको जो है यहाँ पे इन्हें प्रेस कर देना है। 20 मिनट यहाँ पे जो है मेरे को यहाँ पे पूरा ठीक करने में लगा इसको। और गाइज यहाँ पे जो आप देख सकते हैं लग चुका है, बट यहाँ पे जो है अभी तक मैंने ऑन नहीं करा है। अगर आपके पास 60% का कीबोर्ड है तो गाइज आपको जो है यहाँ पे कुछ इस प्रकार से लगाना है। मेरा यहाँ पे 60% का कीबोर्ड था, मुझे जो है यहाँ पे बहुत ही बढ़िया तरीके से जो है लग चुका है सारे कीज़। और ये जो है ये एक्स्ट्रा कीज़ आपको देखने को मिलते हैं, जो आपको यहाँ पे फुल साइज़ कीबोर्ड में लगते हैं वो यहाँ पे आपका एक्स्ट्रा रह जाएगा। बाकी यार यहाँ पे जो है बाकी सारे कीज़ तो यहाँ पे लग ही चुके हैं। अब जल्दी से मैं एक बार आपको लाइट ऑन करके दिखाता हूँ। ओवरऑल इन की कैप्स के बारे में आपने तो काफ़ी सारे वीडियो में तारीफ तो सुनी होगी। बाकी यार यहाँ पे काफ़ी अच्छे की कैप्स है, काफ़ी तगड़े की कैप्स है। मुझे जो है यहाँ पे 2400 रुपये में मिल गए थे अमेज़ॉन के सेल पे। काफ़ी बढ़िया की कैप्स है। आपको जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा। इतना था इस वीडियो में। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।